प्यार की प्रेम का जो मुझे मेरे साथ आजा। क्षमा कीजिएगा। किसी की मधुर आवाज मुझे। ये आपने मधुर राग से? अपने मधुर राग? वाह, आप छूट। मैं तो कई दिनों से याद है इस प्रेम भरे संगीत का मैं ही एक रोगी हूँ। आज पता गया ना। सच, एक कैसी पुकार है जो बुलाती है मगर मिलती नहीं। मैं भी आज थी, किंतु आज चोर पकड़ा। चोर पकड़ा गया? चोरी चोरी अपनी मधुर, किसी का दिल चुरा कर नहीं चुराने वाले चोर नहीं तो और क्या। किंतु आप मुझे गलत। जरा सुनिए तो, अब ध्यान रखकर चलिएगा। आज मुझसे टकरा गए, कल किसी और से मत टकराएगा। सारंगा, रात के वक्त बागीचे में किससे मिलने गई थी? कौन था वो? बड़ी रूप सुंदरी है ना जो राजकुमार तुझसे मिलने चलाया था। झूठी कहीं की। अरे क्यों जान खा रही हो बेचारी सी? क्या बात हुई बेटी? कुछ तो नहीं पिताजी, मैं बगीचे में घूम रही थी, अचानक वहाँ राजकुमार आ गए और तुम्हारी उससे मुलाकात हो गई, यही ना? अरे तो इसमें लड़ने झगड़ने की क्या बात है? देखना बापू, इतनी सी बात पर बिगड़ रही है। क्यों नहीं, मैं आज ठहरी, दुश्मन गुना तेरी। अरे भूल जाओगे जिस दिन तुम्हारी ये लाली बेटी ना कट। अरे हमारी बिटिया ऐसी नहीं है, ऐसी। जाओ बेटी जाओ। देखा क्या शान से चली गई। मेरा तो कुछ डर है तो जैसे ये भौं कर रही थी। अरे खानी जी, नहीं तो किसी दिन गली के बच्चे भी हो गई। कुछ नहीं, मेरा कहने चिल्लाया न करे, नहीं इसी गर्दन में मोच न पड़ जाए। आपके गुलाब के फूल जैसा मुखड़ा, ये हिरनी जैसी आंखें, ये मोती के से दांत। सच कहता हूँ सेठानी, तुम तो लाखों में एक हो। आहा, कैसा पाई है तुमने। आग लगी ऐसी सुंदरता को। नहीं नहीं नहीं, ऐसा न कहो, भगवान कसम सेठानी, मैं तो तुम्हें देखकर जी रहा हूँ। और मैं तुम्हें देखकर सुलग रही हूँ। ये क्या कह दिया सेठानी तुमने? अम्बावती के युवराज जन्म जन्म के प्रेमी है, स्त्री की पुकार सुनाई पड़ती है। सुन लिया, पवित्र होने का जो नया संजय था निकला। अब उस बुरी और राजकुमार जब उसका फिर से जन्म होगा, इनकी प्रेमिका बनकर आई। चिंता न कीजिए, देश देश के महापंडितों को बुलवाकर हम इसका भी उपाय करेंगे। ऐसा उपाय कीजिए सेनापति, सदा के लिए राजकुमार के मार्ग से दूर हो जाए। हमारा बेटा अम्बावती का भावी नरेश, इसका विवाह किसी महान देश की राजकुमारी के साथ होगा, न कि एक साधारण कन्या के। तट पा रहे हो बेतरती, अब तुम मुझे छल नहीं सकते और तू भी मुझसे छल नहीं सकती। राजमहल के सपने देखा करती, खबरदार जो कभी राजकुमार का नाम लिया, मुझसे बुरा कोई ना होगा। और ये भी सुन ले, कल ही तुझे देखने मेरे भाई का साल आने वाला है, समझी? भाई बाप, हाँ। एक और मुसीबत आ रही है। क्या? वो सेठानी जी के भाई का साला आ रहा है।
कभी अपना साला आ रहा है तो कभी साली जी का साला आ रहा है। अरे हमें क्या लेना इन सालों से? इन मुफ्तखोरी ससुराल वालों ने जैसे मेरे इस घर को धर्मशाला ही समझ रखा है। इस बुढ़ापे में शादी क्या कर ली? मैंने तो अपना दीवाना ही निकाल दिया है। बिल्कुल सच कहा, बिल्कुल सच। जाओ जल्दी करो, रथ तैयार करो, जाओ जल्दी। हाँ जल्दी करो। ससुराल वाले क्या दीवाना निकालेंगे, सेठ जी खुद ही अपना दीवाना निकाल रहे हैं। 4000 कंबल का दाम, मेरी तो छाती बैठ रही है। अंधी, इतना लंबा चौड़ा आदमी दिखाई नहीं देता। वाह मुनीम जी, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। देखते इधर हो, चलते उधर हो। मुनीम जी जवानी में तो दीदे मटकाते रहे, अब बुढ़ापे में तो जरा देखकर चला करो। अरे मुझसे मुझोरी, कहाँ मैं मुनीम और कहाँ तू एक धोबन। अरे आहा, ये तो धोबन की ही मेहरबानी है जो इतने उजले उजले नजर आ रहे हो, वरना अंदर से तो काले हो ही, ऊपर से भी काले नजर आते। हाँ अरे जहाज परे, हट परे। तू कपड़े तो बराबर गिनकर लाई है ना? ये किस दिन बराबर लाई है जो आज लाएगी? अच्छा बेटी, तुम कपड़े गिनो, तब तक मैं कपड़े बदल कर आता हूँ। बड़ा रूप दिखा रही है। तेरे हाथों में मेहंदी लगने वाली है क्या? मेहंदी लगी आना लगी, पर हाँ हमारे दूल्हा को देखना हो तो परसों फूलों का हार लेकर आ जाना। अच्छा एक बात और बताओ, कैसा लगता है वो देखने में? सुना है कि सबको एक ही नजर से देखते हैं और जब हंसते हैं तो बड़े बड़े बंदर शर्मा जाते हैं। फिर तो सिर्फ एक दुम की कसर है, वैसे वो पूरे 2 पैर वाले जानवर हैं। क्या कहा तूने? मैंने तो कुछ नहीं कहा। कुछ नहीं कहा। मैंने तो कुछ नहीं कहा। नजर नहीं आता। सिधानी जी, तो मेरा भाई बंदर है? सच कहा हमारी बात? क्या सच कहा? कुछ नहीं। मेरा भाई तो लाखों में एक है। बिल्कुल ठीक, आपका भाई महलों में क्या, चिड़ियाघर में ढूंढो तो भी ऐसा भाई नहीं मिल सकता। बको मत। क्यों बेटी, गिन लिए कपड़े? हाँ बापू, लेकिन बापू ये अंगरखा आपका तो नहीं है? नहीं तो, वो धोवन शायद किसी और का ले आई है। चल धोवन को दे आ। अच्छा, अरे ये तो किसी स्त्री के ओढ़ने मालूम होती है। धोबी के बच्चे, फूट जाए तेरी आंखें, सबका नाम जाए तेरा कमबख्त। अरे तुम्हारे राजकुमार के कपड़ों में ये स्त्री के कपड़े में लगाया। दो दिन बच्ची ने आज फिर गड़बड़ घोटाला कर दिया। क्या शोर मचा रखा है? क्या बात है गंगा? अरे मैं मालूम किस गधे ने बेवकूफ को नौकर रखा है। तुमने तो रखा था गंगा। मैंने? हाँ मैंने रखा था। कहो तुम भी कुछ कह दो ना। देखो ये अंगरखे के बदले में किसी लड़की की ओढ़नी उठा लाया, सत्यानाशी। लड़की की ओढ़नी? अरे राजकुमार हाथ मत लगाओ, फेंक दो, नहीं गंगा जल छिड़कना पड़ेगा। गंगा जल? अरे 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 ओढ़नी के बदले में अंगरखा किसे से आया, सत्यानाशी। ये हाँ अंगरखा धोबन मेरे यहाँ छुड़ाई थी। बड़ी लंबी आई हो बेटी तेरी, 1 साल मेरा भी ले अपनी ओर ले। अब तो खुश हो ना गंगा माँ? हाँ क्यों नहीं, निकल यहाँ से, निकल। ओफो, जाने भी दो ना गंगा माँ। जीते रहो माइलो, जीते रहो। चल आइंदा ध्यान से काम करना। गलती नहीं करूंगा। तुमने ही सब नौकरों को बिगाड़ रखा है। चल चलो उठा। सारंगा, ये ओढ़नी और अंगरखे का गोरख धंधा कुछ अपनी समझ में तो नहीं आया। हाँ, धोबी धोबन को सिखा पढ़ाकर अंगरखा मेरे यहाँ भेज दिया और ओढ़नी अपने यहाँ बुला ली। चोरी साहूकारी तो कोई आपसे सीखे। गलत, मैं ना तो चोर हूं ना साहूकार। मैं तो वो चकोर हूं जिसके चंद्र को अंधेरी रातों ने लूट लिया। कितना मधुर गाते हैं आप। कौन? मैं? हाँ कह दीजिए,
आज भी मैं नहीं गा रहा था। सच तो है, मैं कहाँ गा रहा था? तो शायद ये दीवारें गा रही थी या आसमान गा रहा था। ये तो मैं भी नहीं समझ सका आज तक। हाँ, ऐसे लगता है कि पुकारने वाला मेरा अपना ही कोई है, जो तुम्हारे ही नाम की माला जप रही है, प्रेम का फूल बनकर तुम्हारी चरणों की पूजा करना चाहती है। सच है सारंगा, वो मुझे कभी कभी तारों की खिड़की से न्यारा करती है, प्राणों को पागल कर देने वाले सुरों से पुकारा करती है। जादू भरी मीठी मीठी तान, जिसको सुनकर डोलते मेरे तन मन प्राण। इस मुरली ने छीन ली मेरी सुबह और शाम, रातों की निंदिया गई, दिन का गया आराम। फिर सारंगा के ब्याह के बारे में क्या सोचा है आपने? सारंगा के ब्याह के बारे में क्या सोचना है मुनीम जी? सारंगा जिसे चाहेगी उसी के साथ उसका ब्याह कर दिया जाएगा। ठीक है भाई बाप, ठीक है, परंतु सेठानी जी कहती थी कि उनके भाई का साला सुंदर भी है और साथ साथ संगीतकार भी है। तिरछी पगड़ी तगड़ी चाल, तिरछी पगड़ी तगड़ी चाल, नाम हमारा बाके लाल, छुम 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 छुम, लाला के साले का साला हम करते हैं कमाल, न समझे कोई हमें कमाल। अजी संगीतकार हम गीतकार, हम गीतकार, हम बाके बाके लाल, लपक कर पहुंच गए ससुराल, हो ससुराल, हो ससुराल। लल्ला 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 ले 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 ला, ला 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 ला, तिरछी पगड़ी तगड़ी चाल, नाम हमारा। क्या पता भाई बाप? माई बाप तो शादी में आएंगे। अब तुम जरा मेरा सामान बाहर पड़ा है, वो अंदर ले आओ। मगर तुम हो कौन? ये कोई धर्मशाला नहीं है। ये धर्मशाला नहीं, ये तो मैं भी जानता हूँ। ये बड़ी सुंदर हवेली है। ये सुंदर है तो ये हवेली तुम्हारे बाप की नहीं है। अरे हमारे बाप की नहीं है तो हो जाएगी। कैसे हो जाएगी? क्या हमने इस हवेली को तुम्हारे बाप के यहाँ गिरवी रख दी है? ये हवेली गिरवी तो नहीं रखी, लेकिन इस हवेली की कन्या गिर। क्या कहा? ठीक है ना? कन्या है। निकल जाए यहाँ से। अरे ये क्या हो रहा है? तुम्हारे बाकी अरे तुमने इनकी क्या हालत बना दी? अरे तो मुझे क्या मालूम कि ये बंदर जैसी शक्ल वाला तुम्हारा भाई है। क्या हम मेरी बंदर जैसी सूरत है? फिर बंदर का? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, आप तो कामदेव की मूर्त है। जाने भी तो भैया, भूल चुक में ऐसा हो ही जाता है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, सफर के सारे धूल झड़ गए और ससुर जी आपको सुनो मुनीम जी, अपने होने वाले दामाद के लिए मिठाइयाँ मंगवा। अब भैया चलो आराम। क्या हुआ? कुछ नहीं बेटा, कुछ नहीं। थोड़ा सा काजल लगा दो, कहीं तो जलना जलना लग जाए। अब तो मैं बड़ा हो गया हूँ गंगा माँ,
हाँ हाँ, कह दे कि मैं बुढ़ा हो गया हूँ। बेटा, तू शरद पूर्णिमा के मेले में जा रहा है ना, वहाँ न मालूम तुझे कौन कौन देखेगा। अरे किसी किसी की नजर बड़ी खराब होती है। हाँ और अगर मेरी नजर किसी को लग गई तो उसका पेट नहीं दुखेगा? नहीं बेटा, जिसके दिल में पाप होता है ना, उसी की नजर लगती है। और मेरा लाल की नजर तो दूध से ढूली है, दूध से। लेकिन अब तो तुमने दूध में काजल भी मिला दिया। यहाँ क्या कर रही हो? मेले में नहीं चलोगी? अरे आंखों में आंसू, क्या बात है? कितने रूठ गए? हमसे और किससे न जाने किस लिए बुलबुल मेरा चुपके से रोता है। उधर आंसू टपकते हैं, इधर दिल टुकड़े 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 होता है। निखट्टू, ये नगर सेठ की हवेली कोई मिरासियों का अड्डा नहीं है। समझिए साहब, देखो तब ये टुकड़े होते हैं, गधे की तरह चीखते रहते हो। बड़े आए नगर सेठ के दामाद बनने, जाने कहाँ कहाँ से ये साले जी के साले आ जाते हैं। बहन जी, बहन जी, बहन जी, बहन जी। देखो तब बहन जी, बहन जी, बहन जी। देखो ना चाचा जी, ये मेले में नहीं चलती। क्यों नहीं चलती? जरूर चलेगी। क्या बात है बेटी? अरे इस मूर्ख की बातों का बुरा न मानना, अभी तो तुम्हारे खेलने कूदने के दिन है बेटी। क्या हो मेले में? चलो ना, चलो ना। तुम भी सारंगा के साथ मेले में चले जाओ। सारंगा के साथ? हाँ, मगर सुनो, जरा ख्याल रखना कहीं वो तुम्हें चकमा दे के भाग ना जाए। अरे कैसे भाग सकती है? मैं उसे हवा की तरह पकड़ के रखूंगा। तस्वीर को छका दूंगा, तुम्हें और उससे मिलूंगा और मैं दौलत पर सुला दूंगा। मैं हूँ तांबे काला, बन का बेटा, चीन का चाचा, कपाल कुंड का खाना, तकलीफ को मैं भैंस बना दूं सबकी खाना। मैं हूँ तात्विक आला, मैं हूँ पंजाब का जादूगर, तिब्बत का तूफान, हिला दूं आसमान। ये है शैतान का हाथ, देखो साथ की करामात। मैं मुर्गों को बंदर बना दूं, बंदर को इंसान कर दूंगा सुबत्तर, तो आप ही को बना दूं कबूतर। कबूतर का बच्चा कहाँ से आ गया? अरे कहाँ से आया क्या? इसने सारंगी को कबूतर बना डाला। क्या बच्चे, तूने मेरी सारंगा को कबूतरी क्यों बना दिया? मैंने कब कबूतरी बना दिया? देखो देखो भाइयों, याद अभी कह रहा था कि मैं ऐसा कर दूंगा जादू मंतर, और मेरी सारंगा कबूतरी बन गई। बिल्कुल झूठ। क्या हुआ? रीता लड़की बना देना। लड़की बना दूं? अरे वाह, बड़ा जादूगर का बच्चा बनता था। झूठ बोलो तो अरे मेरी सारंगा उड़ गई, अरे मेरी सारंगा उड़ गई। आजा
छः जन्मों की समाधि है, दो प्राणों की प्रीत गूंज रहा है जिस समाधि में, जुग जुग का संगीत, जुग जुग से बहती है जिनके अमर प्रेम की गंगा, जन्म जन्म सारंगा, सदा वृक्ष सारंगा। सारंगा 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 सारंगा। बहन, क्या जिंदगी भर सारंगा इस तरह कबूतरी ही रहेगी? हाँ, तो मैं भी तेरी तरह इस कबूतरी को सारंगा समझ लूं। अरे तूने तो भांग पी रखी है, भांग। मैंने भांग वांग नहीं पी, समझे? नहीं, मैं सच कह रहा, हमने सारंगा को कबूतरी बना दिया है। और तुझे बंदर क्यों नहीं बना दिया? अरे काट के उल्लू, अब मैं सारंगा के पिताजी को क्या जवाब दूंगी? तो उसमें क्या हुआ, ये कबूतरी उनके हाथ में दे देना। और वो इसे अपनी बेटी समझ लेंगे। क्यों नहीं करोगे? चलो जल्दी, अरे सारंगा उड़ गए, सारंगा उड़ गए, अरे सारंगा उड़ गए, सारंगा उड़ गए, सारंगा उड़ गए, अरे सारंगा उड़ गए, सारंगा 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 उड़ गए, अरे कोई पकड़ो, सारंगा उड़ गए, अरे सारंगा। सारंगा, सारंगा, तू कबूतर की फिर सारंगा हो गई। बुद्धू कहीं का। अरे सारंगा भागती का। रास्ता छोड़ो, सीढ़ी पे क्यों लेट गए? अरे प्रेम की पहली सीढ़ी पर लेटा हुआ हूँ। अच्छा, प्रेम की पहली सीढ़ी पर लेटे रहोगे तो आखिरी सीढ़ी तक कैसे पहुंचोगे? अरे ये तो मैं भूल ही गया था, तो अभी आखिरी सीढ़ी पर पहुंच जाता हूँ। अरे सारंगा, मुझे उल्लू बना के भाग गए। नीचे आओ, नीचे आओ। है, मेरे पैरों पे झुक के क्षमा मांगो। क्षमा? हाँ। किस बात की? अरे पति को उल्लू बनाना पत्नी का बहुत बड़ा अपराध है। मेरे पाँव पड़ो, क्षमा मांगो। अच्छा अच्छा, मैं तुम्हारे पैर पड़ता हूँ, क्षमा कर। ये क्या कर रहे हो? बहन जी देखो ना, सारंगा मुझसे क्षमा नहीं मांगती। सुना नहीं सारंगा? सुना नहीं? क्षमा मांगो। हाँ, क्षमा मांगो। तुम सारंगा, क्षमा मांगती हो या नहीं? क्षमा मुझे नहीं, इन्हें मांगनी चाहिए। क्यों? मुझे पत्नी कहकर पुकारती हो, शर्म नहीं आती तुम्हें? बहन जी, शर्म किस बात की? तुम्हारे से ब्याह होने वाला है। क्या? किसके साथ? इस बेवकूफ के साथ? बहन जी, कौवे के गले में मोती? क्या मैं कौवा? आप होश में है या नहीं? तुमने कभी ये भी सोचा कि सारंगा ज्ञानचंद के लायक है या नहीं? अगर सारंगा ज्ञानचंद के लायक नहीं तो क्या मैं आपके लायक हूँ? देखा नहीं। बताइए, मैं आपके लायक हूँ या नहीं? बोलो सारंगा, तुम्हारे पिताजी मेरे लायक थे, तिलमिला क्यों गए? ये जबान चुप क्यों हो गई? मुझे शर्मिंदा न करो सेठानी। क्यों न करूं? आज आप कहते हैं सारंगा ज्ञानचंद के लायक नहीं। इन सफेद बालों पे सेरा बांधकर जब मेरे साथ शादी करने चले आए थे, तब मुझे देखकर ये ख्याल नहीं आया कि मैं आपके लायक हूँ या नहीं। अपनी बेटी बेटी, दूसरों की बेटी बेटी नहीं। मेरे पापा से कुछ न कहो, कुछ न कहो। क्यों ना कहूँ? कह दे, तू भी कह दे। तेरा बाप हीरे मोतियों से खेलता था और मेरा बाप गरीबी से लाचार था, इसलिए मैं इनके लायक हो गई। शर्म नहीं आती तुम्हें अपनी बेटी के सामने ऐसी बातें करते हुए? ये सच है कि मैं तुम्हारे लायक कभी नहीं था, और ये भी सच है कि दौलत की वजह से तेरे बाप ने तेरी शादी मेरे साथ कर दी। मगर फिर भी अपराधी मैं हूँ। सजा हुए तो मेरी बेटी को नहीं। मैं किसी को सजा देना नहीं चाहती, परंतु मैं अपना अपमान भी नहीं ले सकती, और मैं इस बात को कभी नहीं मान सकती कि सारंगा ज्ञानचंद के लायक नहीं। धन्य हो बहन, धन्य हो। अरे कहाँ मर गए सब? 500 नौकरों से एक का भी पता नहीं। तू यहाँ खड़ा क्या कर रहा है? ये पंडित रामरतन, ये पंडित शिवरतन। हाँ हाँ, सब रतन नहीं इकट्ठे हो गए। अरे काम के न काट के। राम राम गंगा माँ। गंगा माँ। निखट्टू,
तुझे भी यही समय मिला, आज किसकी ओढ़नी उठा लाया? नहीं वो तो अरे पता रात भर उठे ही नहीं, रात भर जाग रहे थे क्या? मैं बताऊं गंगा माँ, राजकुमार आपको शायद पूर्णिमा के मेले में सारंगा दीदी के साथ घूम रहे थे। क्यों है? राजकुमार पर कीचड़ उछा रहा है, अगर बात झूठ निकली तो काला मुंह करके तेरे ही गले पर बिठा कर सारे शहर में घुमाऊंगी तुझे। आज मैं तो सच ही कह रहा था गंगा माँ। क्यों रे? क्या रहा था? पुलिस छूट कर एकदम झूठ कह रहा था। तूने नहीं कहा कि राजकुमार साला के साथ घूम रहे थे? नहीं वो तो मैं झूठ बोल रहा था। झूठ बोल रहा था? क्यों? अच्छा नहीं बोलता। क्या? मैं सारंगा के साथ घूम रहा था। नहीं ये तो मैं झूठ बोल रहा था। वो तो ऐसा झूठ बोल रहा था, फिर कभी नहीं बोलूंगा। मुझे क्षमा कर दो अन्नदाता। अच्छा क्षमा कर दिया। अच्छा बता सारंगा कैसी है? सारंगा वो तो बिल्कुल बिल्कुल काली करीटी मठा की बंदर जैसी। क्या कहा? बंदर जैसी? बिल्कुल कबूतर जैसी। कबूतर जैसी? अरे वो तो परी है, परी। हाँ बिल्कुल इंद्र की परी है। वो पंखा सिर पंखा। अच्छा तो तेरे पति ने मुझे सुरपंखा बना दिया। और वो हमारी सीता जी के लिए श्री रामचंद्र जी का संदेश भी तो ले आया। देखो मेरे प्रीतम का संदेश। अरे संभल के नाटक करना, कहीं सौतेली ने देख लिया तो मरम्मत हो जाएगी। हाँ लो मैं चली। सारंगा तेरी याद में नैन हुए बेचैन, मधुर तुम्हारे मिलन बिना दिन कटते नहीं रहे। मधुबन के मधुकुंज में चलते बिरहा समीर, बात तकूं तेरी मैं प्रिय जल जमुना के तीर। जगाएगा कोई घर आएगा, प्यार जगाएगा। सच कह दे कौन है वो तेरा, कौन है वो? मैं क्या कहूँ, मैं क्या कहूँ, मैं क्या कहूँ? हाय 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 कोई घर आएगा, प्यार जगाएगा। सच कह दे कौन है वो तेरा, कौन है वो?
के आएगा, छुप के बुलाएगा, छुप के से आएगा, छुप के बुलाएगा। कौन है वो तेरा, कौन है वो? हाय मैं क्या कहूँ, मैं क्या कहूँ, मैं क्या कहूँ। हाय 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 कोई घर आएगा, प्यार जगाएगा, कौन है वो तेरा, कौन है वो? अरे अब मैं मधुबन में जाऊंगी तो कैसे? सौतेले माने पहरा लगा रखा है। अच्छा, अरे तो हम भी किसी से कम है क्या? सुन। रानी जी बहुत खुश है, क्या बात है? मुनीम जी सारंगा मान गई। मान गई? ये आज सूरज किस तरफ से निकला? मतलब? मैंने कहा ये उल्टी गंगा कैसे बह गई? उल्टी गंगा? मेरा मतलब था क्या ये सच है? क्यों नहीं, अभी अभी मैंने देखा वो ज्ञानचंद को देख के क्या खुशी खुशी नाच रही। कोई घर आएगा, प्यार जगाएगा, अरे कोई घर आएगा, प्यार। अबे कौन है तू और अंदर क्यों गया था? सारंगा से मिलने गया। सारंगा से मुझसे बुलाया था? सारंगा ने बुलाया। सारंगा ने बुलाया था? जी हाँ, वो इन्हें प्रेम करती है। इन्हें प्रेम करती है? तो मैं फिर किस मर्द की दवा हूँ? जी वो आपसे भी प्रेम करती है। मुझसे भी प्रेम करती है, इनसे भी प्रेम करती है, यानी कि दो प्रेम करती है। जी हाँ। अरे वाह, एक प्यार में दो भागीदार। घबराइएगा नहीं, वो मुझसे भाई के नाते प्रेम करते हैं। अच्छा, तो आप हमारे साले जी हो गए। अरे मुझे आपसे मिलके। आपसे भी। कहाँ है मेरी सारंगा? जी जी उसे बुखार हो गया है। बुखार? हाँ जी, प्रेम का बुखार। प्रेम का बुखार? देखा साले जी, मैं कहता था ना, पगली मुझसे इतना प्रेम करती है, इतना प्रेम करती है कि एक न एक दिन जरूर बीमार हो जाएगी। इस सत्यवान की सावित्री कहाँ है? सारंगा। ठहरिए, उसको जगाएगा नहीं, बेचारी को बहुत तेज बुखार है। तेज बुखार है? जीजा जी उसका ख्याल रखिएगा। हाँ, मैं जरूर ख्याल रखूंगा साले जी, तुम कोई चिंता मत करो। हम जाए? नमस्ते। नमस्ते समझे। सारंगा। लता, ललिता, अरे मोहनी, छबीली, अरे मुंह तो मीठा करती जाओ। चाची जी पहला सारंगा का मीठा करा दो। तो है। सो जा, प्रेम की प्यारी ओ सानो हमारी, सो जा, सो जा, सो जा। तू है छबीली, मैं हूँ अरे मैं खोजा, खोजा, सो जा, सो जा, सो जा, सो जा। सो जा, सो जा। कौन तू? मैं सोता हूँ। ये क्या कर रहे हो? प्रेम को संगीत से नहला रहा हूँ। सारंगा कहाँ है? सारंगा, ये क्या सोई हुई है? ये? दीदी, इसे बुखार हो गया है। बुखार? बुखार? कैसा बुखार? अरे प्रेम का बुखार। बुद्धू कहीं का। दीदी, अरे इसे जगाना नहीं, नींद में कहीं मेरे सपने देख रही होगी। चल हट। अरे सारंगा कहाँ गई? ये तो कुत्ता है, कुत्ता, कुत्ता। सारंगा तुझे चकमा देगी। अरे दीदी, पर ये पेड़े को क्यों चकमा दे रही हो? अब जा सकती। आप पुरुष हैं या स्त्री? किसी परदेसी की हंसी उड़ाते हुए आपको शर्म आनी चाहिए। क्षमा कीजिएगा, मैं पूछ सकता हूँ ये किसके लिए हाल बेहाल हो गया है?
हाँ, पूछ कर क्या करोगे? वो एक महासुंदर कन्या है। महासुंदर? उसका शुभ नाम? सारंगा। सारंगा? जी हाँ, कितना मधुर नाम है, नहीं? जी हाँ, बिल्कुल। मगर वो किसकी कन्या है? नगर सेठ की। नगर सेठ की? वो तुम्हारी प्रियतमा है? जी हाँ, वो हमारे हृदय की धड़कन है। वो भी तुमसे प्रेम करती है? हाँ, अपने प्राणों से अधिक। क्यों? किस सोच में पड़ गए आप? कहीं आप तो उसके चक्कर में नहीं है ना? मैं आपकी तरह बुद्धू थोड़ी हूँ जो चक्कर में पड़ जाऊं। क्या मतलब? मतलब ये कि आप बेवकूफ हैं। क्या कहा? क्या मैं बेवकूफ हूँ? जी हाँ, मगर आपने क्या देखा उसमें? बंदर जैसी शक्ल, तोते जैसी नाक, हाथी जैसे कान और ऊंट जैसी लंबी गर्दन। क्या ये सच है? अरे वो लड़की थोड़ी है, लड़का है, लड़का। अरे मगर आप क्यों परेशान हो रही हैं? आपको शादी करना है, शौक से कर लीजिए, मगर जरा सोच समझ के कीजिएगा। वो आंख से जरा टेढ़ा भी देखती है। हाँ? मगर कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, निभ जाएगी बेचारी, निभ जाएगी। बड़े बदतमीज हैं आप। बदतमीज हम हैं या? छूटे ना, ना जन्म जन्म टूटे ना। हाय टूटे ना, कब टूटे ना, लगी दूर से लगन साथी टूटे बन जाए, चाहे दुनिया दुश्मन बन जाए, चाहे सब रूठे तू रूठे ना, लगी दूर से लगन साथी टूटे ना। हाय छूटे ना, कभी छूटे ना, का जन्म जन्म का टूटे ना। हाय टूटे ना, कभी टूटे ना, लगी दूर से लगन साथी टूटे ना। कहीं ना लागे, ये प्रीत के है नाजुक धागे, दुनिया की नजर कहीं ना लागे, कोई प्यार हमारा लूटे ना, लगी दूर से लगन साथी। तुम तो कुछ बताती भी नहीं। अरे कुछ बोलो तो सही, आखिर बात क्या है? मैंने आज तक मैं की और ससुराल दोनों ने हुकूमत की है, अब मैं किसी से दबके नहीं रह सकती। अंबावती की नगर सेठानी पर किसने दबाव डाला है? मैं उसका सर काट लूंगा। बताओ कौन है वो? सारंगा। सारंगा? ये कैसे हो सकता है?
ये कैसे हो सकता? उस दिन सारंगा ने ज्ञानचंद के पाँव पड़ने से इनकार कर दिया। अरे उस गधे के पाँव पड़ने से तो कोई नहीं इनकार कर सकता। मैं गधा? मेरा भाई गधा और आपकी लाडली बेटी जो रात दिन राजकुमार के साथ घूमती फिरती है। सेठानी, सूरज और चांद पर धूल फेंकने की कोशिश मत करो। वो दोनों तो मानसरोवर के जल के समान निर्मल पवित्र है। निर्मल है, पवित्र है, तभी तो रात को राजकुमार के पीछे पीछे चली जाती है। अरे तुम भी बड़ी भोली हो सेठानी। ये तो एक बीमारी है, कभी कभी नींद में उठकर चली जाती होगी। और महाराज कहते थे कि युवराज को भी यही बीमारी है। क्यों नहीं, ये बीमारी दोनों को एक ही साथ उभर आती है। उल्लू बनाने के लिए और कोई नहीं मिला आपको? लोग ठीक कहते हैं, सारंगा को देखकर हाथी के दांत गिर जाते हैं। हाथी गधा, कहने वाले सब गधे हैं, लेकिन तुम्हें क्या कहूँ? हाँ हाँ कह दो, मुझे भी कह दो, लेकिन कान खोल के सुन लो। आज सारंगा के ब्याह का फैसला कर दो, और वो भी ज्ञानचंद के साथ। सेठानी, तुम्हारी खुद की सौगंध खाकर मैं उन लोगों को वचन दे चुकी हूँ। तुमने वचन नहीं दिया, सारंगा की हत्या कर दी है तुमने। कहाँ सारंगा और क्या ज्ञानचंद? अरे कम से कम जोड़ी तो देख ली होती। मैंने सब कुछ देख लिया है। अगर तुमने इनकार किया तो मैं मैके चले जाऊंगी या अपनी जान दे दूंगी। कर लो, जो चाहे तो कर लो। मैं अपनी बेटी को कुएं में नहीं डाल सकता। अच्छा, मैं ही कुएं में गिर जाती हूँ। सेठानी, सेठानी, मैं सारंगा का ब्याह ज्ञानचंद के साथ करने के लिए लाचार हूँ महाराज। नगर सेठ, आप खुशी से सारंगा का विवाह अपनी जात बिरादरी में कर सकते। अंबावती के होने वाले राजा को दामाद बनाने का सौभाग्य अब किसी राजा को ही मिलेगा। धन्यवाद, किंतु महाराज कहीं राजकुमार ने... चिंता न करो, हम वचन देते हैं कि आप पर कोई आंच नहीं आएगी। हम राजकुमार को मना कर देंगे कि वो सारंगा से न मिला करे। आपकी बेटी की इज्जत हमारी इज्जत है। महाराज की जय हो, महाराज के न्याय की जय हो। नमस्कार चाचा जी। जीते रहो बेटा। क्या बात है सेठ जी, आपकी आंखों में आंसू? कुछ नहीं बेटा। पिताजी, नगर सेठ क्यों आए थे? उनकी आंखों में आंसू थे। क्या बात थी पिताजी? ऐसी तो कोई बात नहीं थी बेटे। वे सारंगा के विवाह की खबर देने आए थे। विवाह? किसके साथ? ज्ञानचंद के साथ। तो फिर मेरा क्या होगा? आपने जानते हुए भी नगर सेठ को रोका क्यों नहीं? वे सारंगा का विवाह अपनी जात बिरादरी में करना चाहते हैं। लेकिन पिताजी, सदा वृक्ष। मैं पिता बाद में हूं, राजा पहले। और राजा अपने पुत्र के लिए प्रजा के साथ अन्याय नहीं कर सकता। किंतु मैं सारंगा के बिना रह नहीं सकता, जी नहीं सकता पिताजी। सारंगा ही मेरे जीवन की मुस्कुराहट है। अपनी ही संतान की मुस्कुराहट छीन लेने के लिए हम लाचार हैं बेटे। तुम सारंगा का ख्याल छोड़ दो। आपकी आज्ञा पर मैं अपने प्राण भी छोड़ सकता हूँ, सारंगा को नहीं छोड़ सकता। सारंगा को नहीं छोड़ सकता। सारंगा ही मेरा जीवन, सारंगा ही मेरे प्राण है। क्या समंदर कभी सूख सकता है? बादल और बिजली कभी अलग हो सकते हैं? बादल और बिजली अलग हो या न हो, सारंगा सदा वृक्ष को अलग होना ही पड़ेगा। तुम सारंगा से मिलना बंद कर दो, ये महाराज की आज्ञा है। क्या हुआ बेटे? मैं महाराज के वचन के लिए अपने प्रेम का बलिदान नहीं कर सकता। कैसा वचन बेटा? नगर सेठ ने पिताजी को वचन दे दिया है कि वो सारंगा का विवाह ज्ञानचंद के साथ कर सकते हैं, लेकिन ये कभी नहीं हो सकता। वो हाथ अभी तक पैदा नहीं हुआ, इस सारंगा को मेरे हाथ से छीन ले, मेरी तलवार से खून पी जाएगी, मैं उसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। मुझे मरना नहीं, मुझे मरना नहीं।
मैं भाग जाऊंगा, मैं भाग जाऊंगा। क्या हुआ तुम्हें? मुझे मर रहा है। अरे कुछ नहीं होगा, लेकिन तुम परेशान क्यों हो? नहीं, मैं तो भाग जाऊंगा। भाग जा रहे हो? अरे बहन, मैं अभी अभी नगर के चौराहे पर लोगों से सुन के आया हूँ। क्या सुना? जो भी कोई सारंगा से ब्याह करेगा, राजकुमार उसके टुकड़े टुकड़े कर देगा। अरे जान है तो जहान है, एक सारंगा नहीं तो घुसी से मुझे मरना है, मुझे मरना है। ये क्या शोरगुल मचा रखा है? सुना आपने? मैंने सब कुछ सुन लिया। राजकुमार कोई गड़बड़ नहीं कर सकता। महाराज ने मुझे वचन दिया है। मैं ऐसे वचन पर विश्वास नहीं रखता ससुर जी। ये तो प्रेम की लड़ाई है, प्रेम की। और फिर राजकुमार, बाप रे बाप, मेरी तो उनका नाम सुनते ही जान धक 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 करती है। कहीं उनकी तलवार निकले तो मैं बेहोशी बेमौत मारा जाऊंगा, मैं जिंदा हूं। हाँ जिंदा तो हो। मैं भाग जाता हूं। अरे ठहरो, ज्ञानचंद, मैं भाग जाता हूं। ज्ञानचंद, ठहरो। ऐसी बुजदिली की बातें मत करो। मैंने आसमान सर पर उठा के रखा है और तुम? अरे तुम तो हिमालय को सर पे उठा सकती हो, पर मुझे अपनी जान प्यारी है। मैं ये विवाह हरगिज नहीं करूंगा। ठहरो। अच्छा, अगर मैं ये बिया सारंगा को अपने मैके ले जाके कर दूं तो मैं तैयार हूँ। कोई बात नहीं भैया, मैं मैके जाके बिया रचाऊंगी। ये कभी नहीं हो सकता। कैसे नहीं हो क्या सकता? इसी घर में होगा? सुन लिया बहन, क्यों नहीं? आप जानबूझ के यहाँ बिहार रचा कर मुझे मरवा डालना चाहते हैं। अबे बेवकूफ, ये झूठ है। ये सच है। आप इनकार करके मेरे भाई की जान लेना चाहते हैं। क्यों? क्या आपको रिश्ता पसंद नहीं? मैं आपको खूब जानती हूँ। आप मेरी नाक कटाना चाहते हैं, आप मेरी हंसी उड़ाना चाहते हैं, लेकिन याद है आप नगर से थे तो मैं भी अम्बावती की नगर से टानी। अगर ये बात ना हुई तो मैं हवेली से पोतर अपनी जान दे दूंगी। शेखानी, शेखानी। बचपन का वो प्यार ला दो,
निरंजन, पालतू का भंजन, निरंजन, पालतू का जय मचिंद्रनाथ की माया। आइए महाराज पधारिए। कल्याण हो बेटा ज्ञानचंद। आप जानते हैं आप तो कालदर्शी महात्मा दूसरे परमात्मा है। रहो बेटा रहो। नमस्कार, नमस्कार कीजिए महाराज को। बहन जी, ये 100 वर्षीय महात्मा पधारे हैं। हमारे अहोभाग्य महाराज। नमस्कार सासुरी। सासू जी, महात्मा जी पिछले जन्म में आपकी कन्या के स्वामी थे। धन्यवाद। अब तो आप हमारे जवाई राज हुए। बेटा ज्ञानचंद, जी महाराज। सारंगा के दिल से सदा वृक्ष को भुलाए बिना ब्याह करोगे तो तुम्हारे सर पे राहु केतु टकरा जाएंगे। राहु केतु? नहीं, बहन जी, ये ब्याह मैं हरगिज नहीं करूंगा। क्या महात्मा जी, सारंगा के दिल से सदावश को भुला नहीं सकते? क्यों नहीं, क्यों नहीं? महाराज सदावृक्ष को तो क्या, उनकी सास को भी बुला सकते हैं। जरूर बुला दीजिए महाराज, जरूर बुला दीजिए। इस बार दया कर दीजिए महाराज। महाराज दया कर दीजिए। अच्छा, हम अभी सब ठीक कर देते हैं। जय मचिंद्रनाथ की करते तेरा तो पाया पेट पूजा। एक मन बेटे, नहीं 2 मन लड्डू। ठीक है। आरक निरंजन, आरक निरंजन। क्या है, भिक्षा चाहिए? जी हाँ, लेकिन 8 दाल की नहीं, प्रेम की भिक्षा। तुम साधु हो या शैतान? हम न साधु है न शैतान। अरे तुम हो हमारी लक्ष्मी, हम है तुम्हारे भगवान। पाखंडी लुटेरे, दूर हो जाए यहाँ से। तुम्हें साथ लेकर सदा वृक्ष को भुलाकर। तू तो क्या, भगवान भी सदा वृक्ष को मुझसे भुला नहीं सकते। धन्य हो, धन्य हो। काश हम सदा वृक्ष होते और तुम हमारी सारंगा। महाराज, दुष्ट शैतान। चंद्र बदन मृगलोचनी मदमाती प्रिय नार, तुझ बिन कल एक पल नहीं जीना है दुश्वार। बड़े खराब हो तुम, बहुत डरा दिया मुझे। चलो चलो चलो, भाग चले यहाँ से, चलो जल्दी। बम बुए खाए डिगेगे। महाराज, आपका तो पेट भर चुका, मगर हमारा पेट कब भरेगा? और भर जाएगा बच्चा, भर जाएगा। तेरा पेट भी भर जाएगा। जय मचिंद्रनाथ की माया, कर दे तेरा सफाया। अरे ये कौन बोल रहा है? अरे ये कौन बोल रहा है? कहीं साधु का बच्चा स्वर्ग का लेकर तो नहीं भागा? अरे जहाँ तो कोई भी नहीं। अरे भाग गया। अरे वो तो दबू चीर कर भाग गया। वो तो पहुंचा हुआ महात्मा था, स्वर्ग को लेकर भाग गया। स्वर्ग को लेकर भाग गया? जी हाँ, जी हाँ। तुम क्या करोगे? जाओ दूर हो से। ससुर जी न मिली तो तुम सबके टुकड़े टुकड़े ना मिली तो सबके सब तुमसे इकट्ठे हो गए। तुम क्या कही? हम यहाँ क्यों रुक गए थे बाबू? क्या हम नगर नहीं जाएंगे? नगर में, उस धरती पे जहाँ प्यार अपराध है, नहीं सारंगा, नहीं जाएंगे। कभी नहीं जाएंगे।
तो क्या हम यहीं रहेंगे सारंगा, इसी खूबसूरत जंगल में, मेरे पिता के बंधन से आजाद और तुम्हारी माँ के जुल्म से दूर। नहीं सदाबख्श, मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से अम्बावती का भावी राजा। मैं अम्बावती का राजा नहीं सारंगा, मैं तो प्यार का एक पंछी हूँ सारंगा, जो पतंगे की तरह सिर्फ अपनी क्षमा पर जल जानता है। आप यहाँ सुख में पलने वाले, हमें तो रह सके। तुम्हारे साथ में पाताल में समुद्र की गहराई बिना राज छुप तो क्या कह सकता सारंगा। सदाबख्श, आपका महल भी कितना सुंदर है। जितनी कि हमारी महारानी सुंदर है। यानी कि मैं 500 साल की बुढ़िया हो गई। अरे तो क्या हुआ, बुढ़िया होकर भी तुम 16 साल की लग रही हो। गुरु, मुझे मजाक अच्छा नहीं लगता। सारंगा, सारंगा, तुम्हारे कमल पुष्प यहाँ भी मौजूद है। मालूम होता है पिछले जन्म में तुम यहीं रहती थी। हाँ हाँ, क्यों नहीं। और घोड़े की तरह यहाँ भी तुमने मेरा पीछा नहीं छोड़ा। प्रतिमा तो ये बता रही है कि कल ही भंवरे को खींच लाई थी यहाँ पे। कली प्रेम में पागल थे और भंवरा कली के बिना तेज है। दोनों प्रेम देवता की पूजा करते करते पत्थर बन गए। और ये भी प्रेम देवता का वरदान था कि आज हम फिर जीवंत हो गए। अच्छा, तो अब क्या करें? चलो पहले महल की सफाई शुरू करें। पहले कहीं से फल लाकर पेट पूजा करो। क्यों जी, भूख लग गई आपको? अरे यहाँ तो कब से पेट में चूहे दौड़ रहे हैं, जैसे तुम्हें तो कभी भूख लगती नहीं। मुझे तो हर वक्त तुम्हारी धुन रहती है सारंगा, मैं देखता हूँ और बस। बस रहने दो, मैं सब समझ गई। क्या समझ गई आप? अपना पेट तुम्हारे जैसा नहीं। अब तुम कुछ खाए बिना चैन से नहीं बैठोगे। अच्छा महारानी जी, सेवक फल लेने जा रहा है। जल्दी पधारिएगा, सेविका स्वागत के लिए तैयार है। हाँ महारानी जी, बस गया और आया। कितना मधुर जीवन है ये। अब मैं यहाँ से कोई जुदा नहीं कर सकती। तुमने सच कहा है सारंगा, अब हमें यहाँ से कोई जुदा नहीं कर सकता। अरे भाभी कहाँ हो? चलो मेरे, अरे आज सारंगा, सारंगा तुम्हारे लिए फल ले आया हूं। सारंगा, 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 सारंगा। मालूम होता दुश्मन यहां भी पहुंचे। सारंगा, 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 सारंगा।
सारंगा तेरी याद में, सारंगा तेरी याद में नैन हुए बेचैन हो। सारंगा तेरी याद में नैन हुए बेचैन हो। मधुर तुम्हारे मिलन बिना दिन कटते नहीं हैं। ओ सारंगा तेरी याद में। का झूलना वो पीपल की छाँव, वो अम्बुआ का झूलना वो पीपल की छाँव। घूंघट में जब चांद था मेहंदी लगी थी उजड़ के रह गया, आज उजड़ के रह गया वो सपनों का गाँव। ओ सारंगा तेरी याद में नैन हुए बेचैन हो। मधुर तुम्हारे मिलन बिना दिन कटते नहीं रहे। ओ सारंगा तेरी याद में। संग तुम्हारे दो घड़ी बीत गए जो पल, संग तुम्हारे दो घड़ी बीत गए जो पल। जल भर के मेरे नैन में आज हुए ओझल। सुख लेके दुख ले गई, सुख लेके दुख दे गई दो अखियाँ चंचल। ओ सारंगा तेरी याद में नैन हुए बेचैन हो। मरु तुम्हारे मिलन बिना दिन कटते नहीं रहे। ओ सारंगा तेरी याद में। कहाँ चले गए बेटे? आ जाओ मेरे लाल, आ जाओ। तुम क्या जानो भाई, महारानी ने मत उसे मेरी गोद में सौंपा था और कब की हवा भी नहीं पाए, और लेकिन मेरे जीते जी उस पर दुख के पहाड़ टूट पड़े। चिंता न करो गंगा माँ, शांत हो जाओ, शांत। चलो भोजन कर लो। मैं भोजन कर लूं? अब मेरा लाल भूखा क्या साल न मालूम कहाँ भटक रहा होगा। पग पग पर पर्वत खड़े, कदम कदम दीवार में
तड़पूं मझधार में, तुम सात समुंदर पार। जो जाके मन भावता सोस के ही पास। सारंगा, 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 सारंगा। महाराज की जय हो। युवराज का पता चला? नहीं महाराज, नगर के पास 4-4 कोस तक युवराज का कहीं भी पता नहीं चला। तो 400 कोस तक चले जाओ, दुनिया का कोना कोना छान मारो। सेनापति, युवराज का पता चलना ही चाहिए। जो आज्ञा महाराज। जानते हो मन, सारंगा को बहुत पसंद है। ये लगे हाथ तुम्हें बहुत संदेना सदा वृक्ष, मेरे सदा वृक्ष, मेरे सदा वृक्ष। क्या हम जीवन भर तड़पते ही रहेंगे? नहीं सारंगा, कभी नहीं। ये दो दिलों की पुकार, ये प्यार की कसौटी है सारंगा। नहीं नहीं, मुझसे तुम्हारी ये हालत देखी नहीं जाती। मुझे भूल जाओ, मुझे भूल जाओ सदा वृक्ष। भूल जाऊं? कैसे भूल जाऊं? पहले अपने दिल से तो भुला दो। कैसे भुला दूं मेरे सदा वृक्ष? तुम तो मेरे हर सांस में समा चुके हो। तो आ जाओ, आ जाओ सारंगा, आ जाओ सारंगा, सारंगा। मैं आती हूँ सदा वृक्ष, मैं तुम्हारे पास आती हूँ। मैं दूसरों से बैठ कभी नहीं कर सकती, कभी नहीं कर सकती। मैं आ रही सदा वृक्ष, मैं आ रही, मैं आ रही। वहाँ क्या रही है? मुझे जाने दो, मुझे जाने दो। क्या बेशक, शर्म नहीं आती जैसे कैसे? क्या नहीं करेगी? जैसे जल बिन मछली तड़पत हूँ पत्ता टूटा डार से ले गई पवन उड़ाए, अब के बिछड़े कब मिले दूर पड़े हैं जाए। किया कैसे मिलूं तुझसे, मेरे पाँव पड़ी जंजीर, हृदय में अमी सुलगे नैनन से बरसे नीर, मेरे पाँव पड़ी जंजीर। दुनिया
से है क्या शिकवा, मेरी रूठ गई तकदीर। लाख जतन कर हार गया, सूझे न कोई तकदीर, मेरी रूठ गई तकदीर। दिया कैसे मिलूं तुझसे, मेरे पाँव पड़ी जंजीर। दुनिया से है क्या शिकवा, मेरी रूठ गई तकदीर। मेरी रूठ गई तकदीर। फूल मिले कम काटे ज्यादा, बीज ये कैसा बोया जियो। बीड़ ये कैसा बोया, मालिक तेरे जग में जिसने प्यार किया वो रोया। आंसू के रंग में रंग डाली प्यार की ये तस्वीर। कैसे मिलूं मेरे पाँव पड़ी जंजीर। दुनिया से क्या शिकवा, मेरी रूठ गई तकदीर। दिया कैसे मिलूं तुझसे, मेरे पाँव पड़ी जंजीर। क्या शिकवा, मेरी रूठ गई तकदीर। अरे वाह वाह, क्या बात है। कैसे लग रहा है? लग रहा है दूसरा कामदेव पैदा हो गया। अरे कामदेव क्या, मेनका उर्वशी रंभा भी हमारे सामने ठहर नहीं सकती। सच कहते हैं सरकार। देखिए थोड़ा सा काजल लगाएंगे ताकि कहीं नजर लग जाए किसी की। अरे किसी की नजर क्या लगेगी, हमें हमारी सुंदरता पर आशिक हो गए हैं। मुनि मुनि कहीं हमारी नजर हमको न लग जाए। अब देखो देखो, अब थोड़ा सा काजल ले आओ। अपनी अदा पर मैं हूँ फिदा, कोई चाहे न चाहे मेरी बला। लीजिए सरकार, शादी का अंगर का। वाह वाह वाह, शादी का अंगर का। वाह वाह, तैयारी है। अरे मुनि अब देख लेना, सारंगा ही क्या सारे गांव की कन्याएं मुझे देखकर दीवानी हो जाएगी मुझ पर। क्यों नहीं सरकार, क्यों नहीं? ये क्या पहना दिया तुमने? क्या पहना दिया? सारंगा दीदी घर में नहीं है। सारंगा घर में कहाँ चली गई? सारंगा दीदी घर में नहीं है। कहाँ चली गई मेरी बेटी? सारंगा बिन ना बुझे सदा वृक्ष की प्यास, एक झलक दिखलाए दे मिट हृदय की आस। सारंगा सारंगा सारंगा
कहाँ है सारंगा? कहाँ है मेरी सारंगा? तुम्हारी कौन सी सारंगा है भाई? यहाँ तो इस बेचारे की हिरनी सारंगा थी जो मिल गई है। ओ हिरनी। मुझे मर जाने दो। छोड़ दो, चलो मर जाने दो, मुझे नहीं जीना। तो तेरा नाम भी सारंगा है? दीवाना हाँ भाई, दीवाना हूँ। दीवाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं, गम का मारा हुआ एक बेगाना हूँ मैं, दीवाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं, गम का मारा हुआ एक बेगाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं। मांगी खुशियाँ मगर गम मिला प्यार में, मांगी खुशियाँ मगर गम मिला प्यार में, दर्द ही भर दिया दिल के हर तार में। आज कोई नहीं मेरा संसार, मेरे नजर का निशाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं, हाँ दीवाना, गम का मारा हुआ एक बेगाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं। किसी का नहीं, कोई का नहीं, कोई मेरा नहीं, इस जाम में कहीं भी बसेरा ही, मेरे दिल सा कहीं भी अंधेरा नहीं, मेरी इस शाम का है सवेरा नहीं, हाय भूला हुआ एक फसाना हूँ मैं, हाँ दीवाना है दीवाना, गम का मारा हुआ एक बेगाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं, गम का मारा हुआ एक बेगाना हूँ मैं, हाँ दीवाना हूँ मैं। किनारे पड़े हैं, मैं उनके दीवानेपन का बयान नहीं कर सकती पाऊंगा। ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा कभी नहीं हो सकता।
रुको। सारंगा को सदावर से कोई छुड़ा नहीं। कौन? राजकुमार? राजकुमार, राजकुमार, सदावृक्ष इस हालत में? मैं राजकुमार नहीं सिर्फ, मैं प्यार का भिखारी हूँ। ये कैसा दीवानापन है? राजमहल में चलो राजकुमार। मेरा राजमहल मेरी सारंगा है और मेरी दौलत सारंगा का प्यार है। आप लोग चले सेनापति। राजकुमार, हम आपको लेकर ही जाएंगे। ये महाराज की, आपके पिता की आज्ञा है। पिता की आज्ञा के पुत्र के प्राण ही लेना चाहती है तो इसको सारंगा के कदमों में निकल जाने दो सेनापति। गोद में भेंट कर दे और ताकि वह प्याला के मैं आपको तड़पता हुआ नहीं देख सकता। हम सारंगा को भी अपने साथ ले चलते। आप विश्वास रखें, हम महाराज को समझाएंगे कि आप सारंगा से कर दें। और राजकुमार चलो चलो सारंग चलो। अरे ये बहन जी तेरी नाक कट गई। वो डोली उधर कहाँ जा रही है? शेर जी ये डोली नहीं, हमारी आबरू की अर्थी जा रही है। अर्थी नहीं मुनीम जी, अर्थी तो अभी की शराब है, मैं से होने नहीं दूंगी। हाँ हाँ, मगर याद है ससुर जी, ये सहरा एक बार बन चुका है, फिर कभी नहीं उतरेगा। कितना भयानक जंगल है ये। ये कौन सी जगह है सेनापति? ये भील सरदार भैरों का जंगल है। हम यहीं किसी झोपड़ी में रात बिताकर सवेरे मुसाफिरी शुरू करेंगे। कितनी सुहानी रात है। अरे देखो देखो देखो, कितना अच्छा खरगोश है। अरे वो तो चला गया। तुम्हें पसंद है? हाँ। मैं अभी पकड़ लाता हूँ। सारंगा देवी आप यहाँ? आपको तो हम झोपड़े में ढूंढ रहे थे। लेकिन ये सब क्या है? आज पंचम की रात है ना, नाच होगा। नाच? आज मैं बहुत खुश हूँ। कितनी विरह की रातों के बाद आज सुहानी रात आई है। आज मैं नाचूंगी, खूब नाचूंगी। चलो।
की छाँव में, छुपे छुपा के नैना मिला के कांटा चुभा गया पाँव में। हाय दया रे दया, झांझर की झनकार पुकारे ओ निर्मोही आजा, आजा ओ निर्मोही आजा, आजा ओ निर्मोही आजा। झांझर की झनकार पुकारे ओ निर्मोही आजा, प्यार के तार दिए उलझा अब बेदर्दी सुलझा जा। लंबी लंबी रात कटे ना, बैरी चांद घटे ना, लाख जतन कर हारे जुल्मी तेरा ध्यान हटे ना। हाय हाय दया दया एक कन्हैया आके चमेली की छाँव में, छुपके छुपा के नैना मिला के कांटा चुभा गयो पाँव में। दया रे दया एक कन्हैया आके चमेली की छाँव में, छुपके छुपा के नैना मिला के कांटा अरे लाल खरगोश, मगर तुम अचानक भीलनी कैसे बन गई? नाच पसंद आया? अच्छा था। अरे कौन है? राजकुमार, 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 आ गए मेरे बेटे, आ गए मेरे लाल बेटा, मेरा लाल, मेरा लाल, मेरे लाल, मेरा बच्चा। तुम कहाँ चले गए थे? क्या हालत बना ली मेरे बच्चे, ये हालत देखने से पहले मैं मर के न गई मेरे बच्चे। धीरज रखो गंगा माँ। राजकुमार, आप स्नान करके जल्दी से कपड़े बदलो। हाँ बेटा, जल्दी से कपड़े बदल लो बेटी। मगर सारंगा? तू चिंता न कर बेटा, मैं हूँ ना, मैं हूँ। अच्छा, आखिर इसे महाराज क्यों पसंद नहीं करते सेनापति? मेरी बेटी में क्या कमी है? गुलाब की तरह सुंदर है। ये राजमहल की सुगंध नहीं बन सकती। महाराज? सारंगा को अपने साथ क्यों ले आए सेनापति? इसलिए महाराज कि मैं राजकुमार का दुख न देख सका। अंबावती का होने वाला राजा प्रेम का भिक्षुक बनकर अपनी प्रिया को ढूंढता हुआ दर दर की ठोकरें खा रहा था। और भावना में बहकर तुम अपने कर्तव्य को भूल गए सेनापति? नहीं महाराज, मैंने अपने कर्तव्य का पालन किया है। जिस राज की रक्षा में मेरे खानदान की कई पीढ़ियां खत्म हो गई, मैं उसे खंडर बनते देख न सका। महाराज, अंबावती की भलाई इसी में है कि आप सारंगा का ब्याह राजकुमार से करते। ये असंभव है। आपका वंश आपकी जिद पर खत्म हो जाएगा। ये जिद नहीं, कर्तव्य है। कर्तव्य के लिए बेटे का बलिदान? हम राजपूत हैं सेनापति, दिल पर पत्थर रखकर बेटे का गम बर्दाश्त कर सकते हैं, परंतु अपने वचन को बेटे के प्यार पर बलिदान नहीं कर सकते। हम अपनी प्रजा के साथ अन्याय नहीं कर सकते। अंबावती नरेश की न्याय की जय हो। महाराज, मुझे ये ब्याह कबूल नहीं, और मेरे पिता मेरी सौतेली माँ के दबाव से मेरा ब्याह ज्ञानचंद के साथ करना चाहते। क्या ये अन्याय नहीं? महाराज, आज आपकी प्रजा आंचल फैलाए आपसे न्याय की भिक्षा मांग रही। न्याय कीजिए, न्याय कीजिए महाराज। विवाह कराने का अधिकार माता पिता को। कन्या की बिना मर्जी ब्याह करना, कन्या की हत्या करना है महाराज। सारा संसार जानता है कि सदा वृक्ष मेरे जुग जुग के साथी, मेरे जन्म जन्म के देवता है। हमारा प्रेम दो आत्माओं का अमर प्रेम है महाराज। हम तुम्हारे दिव्य प्रेम के आगे नतमस्तक हैं सारंगा। हमारा यही जवाब। सारंगा, अंबावती नरेश के वचन की लाज आज तुम्हारे महाराज, अंबावती नरेश का वचन अमर है।
राजकुमार। पिताजी, वापस चले जाओ। मैं नहीं जाऊंगा। ये महाराज की आज्ञा है। ये आज्ञा नहीं, अत्याचार है। अत्याचार नहीं, ये इंसाफ है। हमारे वचन और नगर सेठ की इज्जत का सवाल है। आपका वचन और नगर सेठ की इज्जत दो दिलों की मौत बन के रह जाएगी। ऐसी मौत की बातें राजपूतों को शोभा नहीं देती। राजपूत का प्यार तीरों तलवार, तख्तो ताज और मैदान जंग से होना चाहिए। मैं ऐसी विनाश की दुनिया में जीना नहीं चाहता। ये न भूलो साबरक्ष कि तुम राज सिंहासन की अमानत। मैं राज सिंहासन को सारंगा के प्यार पर निसार करता हूँ। सदावृक्ष, तुम राज सिंहासन को नहीं, अपने खानदान की इज्जत को धूल में मिला रहे। तुम कल की प्रजा से ये कहलाना चाहते हो कि एक राजपूत राजा ने अपने पुत्र के प्यार के लिए प्रजा को दिए हुए वचन को मेट दिया, कानून का गला घोट दिया। और आप ये चाहते हैं कि झूठे कानून और वचन की आड़ में प्यार का गला घोट दिया जाए, दो पवित्र दिलों को झूठी शान की चक्की में पीस दिया जाए। ये नहीं होगा, कभी नहीं होगा। सारंगा को मुझसे दुनिया की कोई ताकत अलग नहीं कर सकती, नहीं कर सकती। जिस तलवार के साए के नीचे तुमने रक्षा पाई है, वही तलवार तुम्हारे खून की प्यासी नहीं बन सकती। मुझे मौत कबूल है, सारंगा को छोड़ना नहीं। सदावृक्ष, तो उठाइए तलवार और कानून का सर ऊंचा रखने के लिए बेटे का सर उड़ा दीजिए। उड़ा दीजिए राजकुमार। मैं वापस नहीं रख सकता। आपका वचन, खानदान की इज्जत, राजपूत की शान पर बेटे को कुर्बान कर दीजिए। उठाइए तलवार। कहीं बेटे का प्यार इंसाफ का खून न कर डाले, कहीं बाप का दिल इज्जत को मिट्टी में न मिला दे, कहीं आपके आंसू वचन की धज्जियां न उड़ा दे। इंसाफ के, इज्जत के लिए, वचन के लिए उड़ा दीजिए बेटे का सर फैला दे। अपने बाप को परीक्षा की अग्नि में न जलाओ बेटे। ये बाप का दिल है जिसमें बेटे का प्यार समुद्र की तरह उमड़ रहा है। ये बोझ सीना है सदावृक्ष, जिस पर खेल कर तुमने बचपन से जवानी पाई है। तुम जाना ही चाहते हो तो इसे रोन कर चले जाओ, इसे रोन कर चले जाओ सदावृक्ष, इसे रोन कर चले जाओ। काश मैं जवान होने से पहले क्यों न मर गया। ये मेरी बदकिस्मती कि राजमहल के बजाय किसी झोपड़ी में जन्म क्यों न पाया, वरना ये शान, इज्जत, वचन कोई मेरे स्थान में दीवार बन के खड़ी न हो। यानी आप मेरी बेइज्जती कराना चाहते हैं? मैं अपनी जान दे दूं? तू अपनी जान दे दे या मुझे मार डाल, और अब ज्ञान के साथ शादी हरगिज नहीं करूंगा। कैसे नहीं करोगे?
ये सेहरा एक बार नहीं दूसरी बार बंधा है। गधे के सर पर सींग निकला है। दूर हो जा मेरी आंखों के सामने से, निकल जा यहाँ से। कैसे निकल जाऊं? ये टीका तुमने भरी बिरादरी में किया है। अगर फेरे नहीं फिरे तो सारी बिरादरी में तुम्हारा हुक्का पानी बंद करा दूंगा। अबे जा जा, हुक्का पानी क्या, तू दाना पानी बंद करवा दे। मैं तेरी और तेरी बिरादरी की परवाह नहीं करता। बहन जी ऐसा न कहिए। अरे आप चुप रहिए मुनीम। और आप लोग यहाँ पर क्यों चले आए? आप लोगों को बीच में बोलने का क्या हक है? हक क्यों नहीं? हम भी तो गांव के मुखिया हैं। अरे हम भी तो नगर सेठ हैं। अरे नगर सेठ है तो क्या हुआ? हम कोई तुम्हारे आंगन में खड़े भिखारी नहीं। सच है। ये ना भूलो कि बिरादरी के पंच समाज के रक्षक खड़े हैं तुम्हारे सामने। बिरादरी के पंच, समाज के रक्षक? बोलो क्या कहना है? सेठ जी, अचानक शादी रोक लेने का कारण क्या है? बात यह है कि सारंगा से ज्ञानचंद की उम्र बहुत बड़ी है और सेठ जी की उम्र क्या है? सच है सेठ जी, आपने भी बुढ़ापे में जवान लड़की से शादी की है और आप लोग भी तो बड़े सुखी हैं। ये उसी सुख का नतीजा है जिसके कारण आज मेरा घर पंचों का अखाड़ा बन गया। ये इसी बाप के अपराध है जिसके कारण आज मेरी लाडली बेटी आंसुओं का दरिया बहा रही। ये सब झूठ है। सच तो ये है सारंगा राजकुमार से शादी करके रानी बनना चाहता है। सच है? नहीं, ये बिल्कुल झूठ है। तुम चुप रहो। मैं पूछता हूँ, सारंगा को राजकुमार मिल गया तो उसने मुझे छोड़ दिया। कल आप में से किसी के लड़के को कोई राजकुमारी मिल गई तो क्या वो दूसरों की लड़की को छोड़ देगा? सच है। अगर इस तरह बच्चों को आजादी दी जाए तो सैकड़ों साल के बाद वो वक्त आएगा कि लड़के और लड़कियां आपस में हाथ मिलाकर भाग जाएंगे। सच है, बिल्कुल सच है। अरे अगर लड़कियां इस तरह मनमानी करती रहेंगी तो हमारे अंधे लुल्लू लड़कों का क्या होगा? अरे लड़कों की बात छोड़ो चाचा, कल कहीं हमारी चाची मरे तो बुढ़ापे में आपका क्या होगा? पता नहीं कहेगा। अच्छी तरह सोच लीजिए, ये मेरा ही नहीं पंचों की इज्जत का सवाल है। सच है। आज सारंगा ने रिश्ता तोड़ दिया तो कल हमारी संतान भी रिश्ता तोड़ना शुरू कर देगी। अरे फिर तो असर फैल जाएगा। अभी सारे संसार का सत्यानाश हो जाएगा। तो फैसला करके उस आने वाले सर्वनाश को रोकना पंचों का काम है। और पंच यानी परमेश्वर और पंचों का अपमान यानी भगवान का अपमान है। इसलिए फैसला सुना दीजिए, कह दीजिए ये शादी होनी ही चाहिए, कह दीजिए। सारे हालात को देखते हुए बिरादरी के पंचों को ये महसूस होता है कि ऐसे रिश्तों के टूट जाने सारी संतानों पर बुरा असर पड़ेगा। इसलिए नगर सेठ या तो सारंगा की शादी ज्ञानचंद के साथ कर दे, नहीं तो बिरादरी से बाहर हो जाए। मुझे बिरादरी से निकल जाना मंजूर है मगर सारंगा की बर्बादी मंजूर नहीं। मैं ज्ञानचंद के साथ अपनी बेटी की शादी हरगिज नहीं करूंगा। शांत हो जाइए। अगर आपका इंसाफ अटल है तो इंसाफ का पालन होगा। बिरादरी के पंचों, समाज के ठेकेदारों, आप लोग कितने कठोर बन सकते, हम नहीं। सारंगा प्रेम और कर्तव्य की लड़ाई में प्रेम से हार सकती है, कर्तव्य से नहीं। बजवाइए, शादी की शहनाइयां बजवाइए, खुशियां मनाइए, समाज की रक्षा के लिए, पंचों की प्रतिष्ठा के लिए और बिरादरी का सर ऊंचा रखने के लिए सारंगा हर बलिदान दे सकती है। सारंगा हर बलिदान दे सकती है। क्या होगा? तुम चिंता मैं अभी राजकुमार से जाके कह देता हूँ। अब वो देखो, ट्रक के ऊपर राजकुमार की आवाज नहीं जा रहा। अरे ऊपर कहाँ जा रहे हो? उतर लीजिए। अरे उतर के वहां से। आज हाथ में तलवार होते हुए भी मैं दुश्मनी तोड़ सकता, अपने प्रेम की सारंगा की रक्षा नहीं कर। सर के सामने दुनिया की, आज उसी सर की इज्जत को ठोकरों से मैं कितना बदनसीब हूँ। लगा लो, माहौल लगा लो दीदी। अब तो ये माहौल मेरे अरमानों का खून। मेरे अंग पर मेरे प्रीतम का नाम ले। पिया का सखी लिख दे पिया का नाम, सखी लिख दे पिया का नाम, लिख
मुझको प्यार निभाना हो क्या जाने। तू क्या जाने जन्म जन्म का मुझको प्यार निभाना हो। लाल चुनरिया और सखीरी आज सजन घर आना हो। राह कठिन है समय है थोड़ा दूर पिया का गाँव। सखी लिख दे पिया का नाम। सखी रे लिख दे पिया का नाम। सच्चे प्यार का तार अमर है मर कर भी ना टूटे हो। सच्चे प्यार का सच्चे प्यार का तार अमर है मर कर भी ना टूटे हो। प्रीत का ऐसा रंग रचा दे जन्म जन्म ना छूटे हो। डोली सजी शहनाई बजी डोली सजी शहनाई बजी अब होने लगी है शाम। लिख दे पिया का नाम। सखी रे लिख दे पिया का नाम। लिख दे राधा के अंग अंग पर लिख दे संगी शाम। सखी रे लिख दे पिया का नाम। सखी रे लिख दे पिया का नाम। सारंगा, बेटी, बेटी, ये तूने क्या किया? तूने जहर क्यों खा लिया? मुझे क्यों नहीं दे दिया जहर? हे भगवान, मुझे इतनी कठोर सजा न दो। जिन हाथों ने इसे पाल पोस कर बड़ा किया, क्या क्या वही हाथ इसकी अर्थी उठाएंगे? नहीं, नहीं। समाज के ठेकेदार, बिरादरी की पंचों, मेरी बेटी की जिंदगी का इंसाफ करो। इंसाफ करो, मेरी बेटी की जिंदगी का इंसाफ करो। जिस कानून से तुमने मेरी बेटी को शादी के लिए मजबूर किया, उसी कानून से मेरी बेटी को मौत के मुंह से बचा लो। मेरी बेटी को मौत के मुंह से बचा लो। अरे अरे, तुम तो पंच परमेश्वर हो, तुम तो समाज के रक्षक हो। बचा लो मेरी बेटी को, बचा लो। सर जी को बचा लो। हम अपराधी हैं, इसकी सजा सारंगा को नहीं, आपको नहीं, हमें मिलनी चाहिए। हम अपराधी नहीं नहीं, मैं अपराधी हूँ। मैं नारी नहीं, नागिन थी, जिसके जहर ने अपनी बेटी को डस लिया। अरे बेटी, माँ होकर ममता से तुझे छाती से लगाने के बजाय तेरे सीने में पत्थर मार के तुझे कुचल दिया। मैं पापन हूँ, मैं पापन हूँ। नहीं शेखारी, नहीं, इसमें तुम्हारा दोष नहीं, इनका दोष नहीं, सब दोष मेरा। इस सारे भरे घर को जला देने वाली आग, इस मासूम फूल जैसी बच्ची को अपनी कमजोरी का शिकार बना देने वाला कुलांगार नीच बाप मैं हूँ। देखो, एक और बड़ा सयाह बाप ने बुढ़ापे में अपनी बेटी के अरमानों को कुचल दिया है। सेठ जी, सारंगा, मेरे प्रीत,
महाराज जी आपकी भेंट गंगा के लिए सेनापति महाराज आपसे राजकुमार के प्रेम की भिक्षा चाहिए थी विवाह की भेंट में। आप समझ रहे थे कि आपके वचन की विजय हुई, किंतु महाराज आज इस वचन और प्रेम के महायुद्ध में आप हार गए। क्या सारंगा ने प्राण त्याग दिए महाराज। सेनापति जहर खा लिया उस महाराज। ये क्या किया सारंगा ने? और क्या, आपको अपना वचन प्यारा था, गंगा को अपना प्रेम। आप सत्ताधीश राजा थे और वो माँ बाप के अत्याचार में पिसी हुई निर्दोष बालिका। आपने सत्ता के बल से अपने वचन की रक्षा की। लाचार अपने प्रेम की जहर नहीं खा लेती तो और क्या करती। सच है सेनापति, आज हमारा वचन, हमारी शान एक निर्दोष की हत्या का कारण बन गया। हमारे छोटे घमंड ने अम्बावती नरेश के माथे पर कलंक का टीका लगा दिया। हम रक्षक नहीं बच्चन बन गए। हम अपराधी हैं सेनापति, हम अपराधी। महाराज महाराज सेनापति, हमारा कहीं राजकुमार को हमसे न छीन। सारंगा के मरने की खबर सुनकर सदावृक्ष कभी जीवित नहीं रह सकता। सारंगा मेरे जन्म जन्म की प्रियतमा है। उसने 6 जन्म से मेरा साथ दिया है। वो मुझसे कभी नहीं सकती। सारंगा सारंगा सारंगा। जहर पिए तेरे बिन कौन जिएगा। टूटा जब जीवन धारे से कोई जख्म सिएगा। ना जा मेरे साथी ना जा, ना जा मेरे साथी ना जा, ना जा मेरे साथी ना जा।
पास आ गया हूँ सारंगा। तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। हमने साथ जीने और साथ मरने का वादा किया था। अब तो मुझे इस समय अकेला, तुम्हारी आंखों की रोशनी दुनिया का उजाला, तुम्हारी होठों की मुस्कुराहट ही मेरी जिंदगी की बहारें थी। मेरे दिल में सब कुछ तुम्हें थी। तुम्हारे बगैर मैं कैसे जिंदा रह सकता? जुग जुग से बहती है अमर गंगा, जल